दोस्तों आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है, लोग परेशान हैं खांसते खांसते। लाए हम मुल्तानी कुका कफ फाइटर के फ़ायदे, जो बलगम और खांसी से मुक्ति देता है आपको। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ा देता है, बलगम के बाहर निकालने में मदद करता है, गले की खराश को ये ठीक रखता है, ये कफ को बनने नहीं देता है। और इसको खाना खाने के बाद 10-10 मिनट सुबह शाम इसको ले सकते हैं और इसकी MRP है 1 से 10 रुपया है।